दोस्तों अभी हम लोग देखे हेड का कवर खोल दे, अभी टाइमिंग चेन का दोनों बोल भी खोल दे, ठीक है ना। अभी हम लोग हेड बोलोक निकालेंगे, मतलब सिलेंडर हम लोग बोलोक बोलते हैं अक्सर, तो फटाफट से निकालते हैं। रात उतना रात नहीं हुआ मगर हाईवे में गाड़ी चल रहा है, सिर्फ बड़ा गाड़ी, मोटरसाइकिल नहीं है, 1-2 है। देखिए टाइम 7 बजने वाला, अब इसका काम आने होगा, काल होगा, तो फटाफट से हम लोग खोल के ये सब रख देते। तो दोस्तों सारा नट बोल्ट खुल गया, चलो धीरे धीरे टानो। पहले हम लोग रोकार कैम जो है असेंबली को निकाल लेते, ठीक है ना। धीरे धीरे अप एंड डाउन करो, आगे पीछे, हाँ निकाल गया। तो दोस्तों ये हो गया रोकार कैम असेंबली। चलो हेड को निकालो धीरे धीरे, हिला हिला के, थोड़ा सा हिलाओ, थोड़ा सा हिलाओ, धीरे धीरे हिलाओ, आपने निकल जाएगा। हाँ हाँ निकल गया। तो दोस्तों देखे, निकालो निकालो निकालो, हाँ दिखाओ, ये देखे भाल्व का हालत देखे। तो दोनों भाल्व हम लोग ओरिजिनल डाल देंगे। और ये हो गया पिस्टन, ए नहीं ऊपर में, ये देखो कैसा हिलता है, थोड़ा हिला के दिखाओ, हिलाओ अच्छा से दोनों सही से पकड़ो। अरे क्या करते हो यार, देखो ऑयल आ गया, उल्टा डालो। ये देखो आराम से हिलाना होगा, आराम से हिलेगा पक्का, हिलाओ। तो दोस्तों दिखाई नहीं देगा, ऐसा ही हिलता है। चलो सिलेंडर को निकालो धीरे धीरे। तो अभी हम लोग सिलेंडर निकालते हैं, हम लोग बोलते हैं बोलोक। तो दोस्तों चलो हल्का सा चारो, आ गया, आइए निकालो निकालो। तो दोस्तों निकाल गया। चलो कपड़ा घुसाओ और पिस्टन का गजल पिन का लॉक खोलो। तो हम लोग पिस्टन पिन खोल लेते, गजल पिन, ठीक है ना। ये जो गजल पिन है उसका लॉक, पिस्टन पिन का लॉक खोल लेते। ये हो गया गाड़ी। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्तों। जैसे हम लोग को टाइम मिलता है वैसे वीडियो बना के अपलोड करते हैं। चलो खोलो। इसमें अगर रिंग डाल देंगे दोस्तों 90% चलेगा, मगर भरोसा नहीं है ना, हो सकता है 2-3 महीना बाद फिर धुआं मारना शुरू हो गया, फिर खुलना होता है, फुल इंजन उतारना पड़ता है ना, दिक्कत है। अगर आदमी रहता है ना 2-3 आदमी तो टाइम नहीं लगता ये काम करने की स्कूटी में। सिर्फ ब्रेक का नट जाम था इसलिए ज़्यादा टाइम लग गया। काय हो पाटी नहीं निकलता है। हाँ निकल गया लगते, टानो टानो निकल गया, मुझे लगता है निकल गया। थोड़ा दिखाओ मुझे। हाँ तो दोस्तों सीज हुआ नहीं मगर गैपिंग ज़्यादा हो गया, इसलिए ऑयल चाटना शुरू हो गया था, डायरेक्ट धुआं मारना शुरू। तो हम लोग लगाएंगे नया पिस्टन। अब केरंग को देख लेते काइनेटिक। हाँ तो दोस्तों काइनेटिक बिल्कुल सही है, जल्दी ख़राब नहीं होता अगर इंजन में ऑयल रहता है। तो कुछ दिन पहले होंडा का ऑयल डाल दिए थे, ये पैकिंग बिल्कुल सही है, बोलोक पैकिंग, मगर हम नया लगा देंगे। अगर फंस गए थे एक गाड़ी में, ऑयल लीकेज करना शुरू हो गया था, फिर दोबारा खोलना पड़ा हम लोग को। तो दोस्तों अभी हम लोग साइड कर लेते हैं साहब, काल होगा काम। इसका भाल्व खोल दो, भाल्व खुलते। तो दोस्तों चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से खुलते। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्त, काल जाएंगे लेद में, टाइम मिलेगा तो हम वीडियो बना देंगे, अगर टाइम नहीं मिलेगा तो दिक्कत होगा, फिर नहीं बना पाएंगे। कोशिश करेंगे बनाने के लिए। लॉक गुम होना नहीं चाहिए, हराना नहीं चाहिए, नहीं तो दिक्कत होगा फिर। चलो खुल गया। भाल्व निकालो, भाल्व का हालत क्या दिखते हैं, ज़्यादा तो नहीं खा गया फिर। तो गाड़ी बहुत कम चल रहा है। चलो दिखाओ भाल्व। दोस्तों ये भाल्व देखे बैठ गया, भाल्व दोनों जिन्होंने लग जाएगा। 500 रुपया कीमत है दोनों भाल्व का। थोड़ा हेड उठा के दिखाओ तो हेड। तो ये हो गया हेड। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।